अस्सलाम वालेकुम। ये वैस भाई हमारा छोटा सा सेटअप है। ठीक है, देखें ये बर्ड्स की क्वालिटी और हेल्थ। ये माशाल्लाह से जब से आपसे फीड ली है नेशनल की, तो माशाल्लाह से इनकी हेल्थ में, इनकी क्वालिटी में काफ़ी फ़र्क आया माशाल्लाह से। और आपको पता है पिंडी में तो नेशनल मिलती नहीं है, तो एक आप ही हैं जो ज़रिए हैं जिनकी वजह से इनकी हेल्थ और जो है क्वालिटी मेंटेन हो रही है माशाल्लाह से।